आज बनाते हैं कफ सिरप, वो भी 2 तरीके से। उसके लिए सबसे पहले हम अदरक को ग्रेट कर लें और फिर अदरक को निचोड़कर अच्छे से उसका पूरा जूस निकाल लें। और हाँ, जो ये अदरक है इसको फेंके नहीं, इसको चाय में डालकर यूज़ कर लें। फिर अदरक के जूस को 2 पार्ट्स में डिवाइड कर लें। एक पार्ट में डालें गुड़ और दूसरे में डालें हनी। जो हनी वाला मिक्स है उसको अच्छे से मिक्स करके आपका ये पहला कफ सिरप तैयार है। अब जो गुड़ वाला मिक्स है इसको एक पैन में डालकर 1 चम्मच पानी डालकर अच्छे से धीमी आंच पर गुड़ मेल्ट होने तक पका लीजिए। आपका दूसरा कफ सिरप भी तैयार है। आप इनमें से किसी को भी एक को दिन में 2 बार ले सकते हैं। आपका गला बिल्कुल साफ़ हो जाएगा।